हेलो दोस्तों, मैं आप सबको आज एक नुस्खा बताने वाली हूँ। वो नुस्खा है सर्दी खांसी का। अगर किसी बच्चे को सर्दी हो गई है और हमारे पास दवाई लाने का सुविधा नहीं है और इमरजेंसी में अगर उसको सर्दी को कुछ कम करना है तो उसके लिए मैं आज आपको एक घरेलू नुस्खा बताने जा रही हूँ। और वो नुस्खा ये है, ये पत्ते ये आप लोग अक्सर देखते होंगे, आपके घर के बाहर लगे रहते होंगे। और इस पत्ते का नाम है मुठिया सीज। ये इसे बिहार में मुठिया सीज के नाम से जाना जाता है। और ये सर्दी खांसी के लिए रामबाण उपाय है। इसको सुबह और शाम में बच्चों को अगर इसका रस निकाल के दिया जाए तो सर्दी से और खांसी से बहुत राहत मिलती है। तो सबसे पहले हमें इन पत्तों को तोड़ लेना है। तोड़ने के बाद हम इन्हें अच्छे से वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद इनका पानी एक कॉटन टॉवल से पोंछ लेंगे। और पोंछने के बाद हमें इसे आग पे पकाना है। मैं आपको पका के दिखाती हूँ और इसका इस्तेमाल किस तरह से करना है मैं आपको बताती हूँ। फ्रेंड्स, अब हम इसे गैस पे पकाएंगे और इसे धीमी आंच पे अच्छी तरीके से हम पकाएंगे इसे। तो आप देख रहे हैं मैं इसे किस तरह से पका रही हूँ। इसे पकाने के बाद ये पूरी तरह से सॉफ्ट हो जाते हैं। देखिए कैसे सॉफ्ट हो जाते हैं, देख रहे हैं ना। देखिए किस तरह से सॉफ्ट हो जाएंगे, एकदम बिल्कुल ये सॉफ्ट हो जाएंगे। तो आप देख रहे हैं मैं इसको किस तरीके से पका रही हूँ। फ्रेंड्स, मैंने ये पका लिया। अब आप ये देख सकते हैं बिल्कुल सॉफ्ट हो गया, एकदम सॉफ्ट। अब मैं इसका रस इस स्पून में गार लूँगी। तो अब आप ये देख रहे हैं, अब मैं इसको अपने हाथ में इस तरीके से ऐसे करूँगी। देखिए आप देख सकते हैं। और इसको आप जब ऐसे करेंगे तो इसकी रस देख रहे होंगे, आपको शायद दिख रहा हो कैमरे में। और इसका रस देखिए आ रहा है स्पून में। देखिए किस तरह से रस इसका स्पून में आ रहा है। फ्रेंड्स, देखिए मैंने इसका ऑलमोस्ट रस गार लिया है। तो आप देख सकते हैं इसमें इसका रस आ चुका है। और अब मेरी बेटी है जिसे सर्दी हो गई है, तो अब मैं इसका रस उसे पिलाऊंगी। देखिए अब मैं इसको किस तरह से मैंने इसे पिला दिया। ये मेरी बेटी है, मैंने इसे पिला दिया। तो आप भी अगर चाहे तो आपके बच्चों को अगर सर्दी है खांसी है तो आप उसे सुबह और शाम ये दे सकते हैं। और यकीन मानिए ये सच में ये फ़ायदा करता है, बहुत अच्छा फ़ायदा करता है। आपके सामने ही मैंने अपने बच्चे को पिलाया और आपने देखा कि ये पी गई। सुबह और शाम में इसे देना है और 2 से 3 दिन आप उसे दीजिए और फिर देखिए कैसे सर्दी और खांसी धीरे धीरे कम होने लगेंगे। गाइज़, अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि मैं फिर से कोई घरेलू नुस्खे आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ। थैंक यू, गुड बाय।